इस समय होली है तो ऐसी आतम हैं? जो बता तुम्हें बहुत आज होली को हर रात छा हुए बहुत मस्ती छा रही है, है? तो कह जवानी में मस्ती नहीं छाई तो कब बुढ़ापे में छाए हाँ? कसम से कह रहे बाबू तुम्हें ये याद आओ पे आज दरोगा हप्पू सिंह सारो मर मिटो सच्ची हाउ हाउ मुच्ची हमारे दबाव में तो आके नहीं कह रहे थे ना ना तो कहू से निछावर खाई हुई है तुमने ना ना कैसी बातें कर रही तुम तो हमारी ड्रीम गर्ल हो और एक बात बताएं हाय हाय आज तो तुम कसम से कह रहे मतलब आग लगा रही हो बहुत अच्छी लग रही आज ही अच्छे लग रहे और रोज का तुम्हारी अम्मा अच्छी लगती है इतने अच्छे रोमांटिक मूड में तुम अम्मा को काय घुसेड़ रही अच्छा जो बताओ होली में का प्रोग्राम है आपकी बार अरे जम के होली खेले हैं तुम्हें ना नाली में लुटाए लुटाए के खूब रंग लगाए हैं अरे तुम्हारी दरोगा निकाल ना दई ना तो हम आओ ना फिर राजेश नहीं अच्छा तो हमको उसे कम पड़ती है का आपकी बार देखियो पिछली बार तो बच गई थी ना आपकी बार होली में देखियो तो मैं छोड़ेंगे ना हम जी अपनी ना गीदड़ भब की कऊ और को दियो पापा जरा पैर ऊपर लेना अच्छा तो का सवेरे सवेरे पांव छूने को मन होगा तेरो देखो कितनो सारो संस्कारी लड़का है ऐसे ही हम सवेरे सवेरे अपने पिताजी के पांव छूते थे ले भैया छू ले तू बेड के नीचे ना ये बॉल चली गई थी मैं पैर छूने नहीं आया था बॉल लेने आया था जो सारू हमेशा हमारी उतार के चलो जातू है लल्ला किनको है अच्छा तुम्हें ससर बड़ो मजाक सूझ रहो है अब की बार देखियो तुम होली आन दो होली आएगी ना अब की बार तुम्हें पूरा ऐसे बंदरिया बना के धर देंगे नहीं तो हमारो नाम सारू दरोगा हप्पू सिंह नहीं होली खेल लो होली खेल लो मार दिए ऐसा है ना फिर तुम अपने दूसरा नाम ना ढूंढ ले अरे बदमाश डार्लिंग होली आ रही है होली तो हर साल आती है बस सच कहे ना तुम्हारे बिना होली को आनंद ना तो है ये बात तो है क्योंकि हमारे सिवाय किसी की हिम्मत ना थी तुम पे रंग लगाने की हाँ ये बात तब कहते जब जवान आते अब तो बुढ़ापो है अच्छा ये बताओ अब की बार होली की तैयारी कैसे की है तब से तो कह रहे और तुम हो कि एक ही बात को रट्टो लगा रहो तुम्हारे बिना का दिवाली का होली कोई त्योहार अच्छो ना लगता है तुम साथ थे तो बात अलग थी देखो ज्यादा साथ साथ ना बोला करो कहीं ऐसा ना हो कि तुम भी हमारी बगल में टंग जाओ छोड़ो बड़े आए हमें टांगन वाले खुद दीवार में टंगे हैंगे ये बात छोड़ो हप्पू की अम्मा लेकिन एक बात तो है कि होली में हम दोनों बहुत मजाक करते थे ना वही बात तो सोच के रोनो आतो अरे रो मत पगली शरीर से जुदा हुआ हूँ दिल से नहीं याद है जी सब मोहल्ले की औरतें मिलके होली के गीत गाती हती ढोलक बजाती हती सच में वो बड़ो अच्छे दिन थे और इसी बहाने हम भी मोहल्ले की दो चार औरतों को टाट लेते थे बुढ़ाए गए हते लेकिन हरकतें बंद ना हती अरे कितनी बार कहूँ शरीर बूढ़ा होता है दिल नहीं दिल तो बच्चा है जी दिल तो बच्चा है जी भूल गए तो को भी एक बच्चा था अरे वो हप्पू एक ही था और वो तब छोटा था हाँ लेकिन जब हपुआ बड़ो हो गया तो तब कौन सा सुधर गए एक बात तो है खूबसूरती में तुम किसी से कम ना थी अब भी कौन से कम है पूरा मोहल्ला घूम के आओगे हमसे सुंदर डुकरिया ना पाओगे अरे तुम तो मेरी मधुबाला हो चलो चुपके कहके हम तुमसे बात नहीं करते अरे तुम्हारी इसी अदा पे तो आज भी मरते हैं मरते हैं मर चुके हो वो देखो टंगे हो अरे मगर मरने के बाद भी तुमसे दूर कहाँ हुए हैं
याद है होरी खूब जम के खेल के नहा के जब तुम आंगन में बैठते थे उसी वक्त हम चुपके से पीछे से आए के तुम्हारे बनियान के अंदर डब्बा भर रंग भर देते थे निचुड़ा हुआ नींबू लगता था तो। और हमारी पूरी बनियान तुम लाल कर देती थी कलर से लेकिन फिर हम भी तो तुम्हारे मुलायम मुलायम गालों पे रंग लगाते थे बाद में हम सब साथ में बैठ के गुजिया खाते थे और जे हपुआ बिना मंजन के गुजिया खा लेता था। अरे वो ससुर अभी कहा मंजन करके खाता है। एक बात बोले तुम्हारे हाथों से बने गुजिया का स्वाद ही अलग था। तभी तो बुरो लगता है तुम होते तो हम अपने हाथों से तुम्हें गुजिया बना बना के खिलाते अच्छो अच्छो खाना बनाते। अरे तो अब भी खिला सकती हूँ मैं कहाँ दूर गया हूँ। ये बात भी सही तो अब तुम साथ रहना इस होली में हम तुम पे जम के गुलाल उड़ाएंगे और रंग लगाएंगे और हम भी तुम्हारे मुलायम मुलायम गालों पे गुलाल लगाएंगे तो बस तुम देखियो ये होली पे खूब हुड़दंग होएगा। I'm missing cat. This is last. Very long way. Come closer, Kamlesh. Cat. आज तो तारी बैंड बजा दूंगी इतना ना तारी इतनी हिम्मत कि तू मने गुब्बारा मारेगा। It was not for you. It was not for you. सुदूरा दीदी आज तो मैं सारे के घुटने फोड़ डालूं। No, please, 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 please. Please don't break my kidney, please. Malaika, please stop. There is lot of stone in his kidney and because of that his kidney is very dry and very weak. मैं ना छोड़ रही से इसने मने गुब्बारा मारा है। Wait, please. I am not throwing on you gubbara. I am throwing on cat. But by mistake, gubbara want to touch you. Malaika, drop him. Me only calling him and telling him, come in the night on the window and throw gubbara upon me. पर देख, गुब्बारा फोड़ना गैर कानूनी है। दोबारा गुब्बारे के साथ दिख गया ना, तो अंदर कर दूंगी तन्ने। चल। Oh my God, your sister very hot. Every time beat me like donkey. My sister is very hot mind. Me telling you sorry from her side. Oh, it's okay. Anyway, what is your program for Holi? Nothing, you tell me. Nothing else. I'm just preparing myself for Holi. Like, I will take you so many color sweets from my side. We will play together Holi song, walk. We will dance. Lovely. Oh my God, what a good idea. You know what? On holy day, heart is open, colors meeting colors, forgetting all the nonsense, enemies hugging each other. I don't understand. Who is this song?
रे ओ शोले का गाना से होली के दिन दिल खिल जाते हैं, रंगों में रंग मिल जाते हैं, अंग्रेज की औलाद। How sweet your sister. One day, this kutta bite her. Anyway, what is next? Nothing. We will play chidi balla like this. हाँ बिल्कुल याद हो गया। सारे सबूतों को मद्देनजर रखते हुए ये टुल्लू पंप जो है ये किशन का है। कौन सा किशन याद ही नहीं आ रहा है। हाँ गुरु टारजान है, 5 साल बाद जाके ये काला कोट पहना है, 5 साल बाद जाके केस भी तो मिला है गुरु, क्या बताए। लेकिन टाइट भी थोड़ा सा हो गया है, एडजस्ट कर लिए। अरे यार बिमलेश, खास बिमलेश मुझे इस काले कोट में एक बार देख लेती तो मर मिटती एकदम से। लेस, तुम्हारे बगैर हमारा शरीर उस मट्ठे के समान है जिसमें से मक्खन निकाल लिया जाता है। आ जाओ बिमलेश, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। मैं ये है, कौन कौन है? मर्द का बच्चे तो सामने आके वार करो, छिपके क्यों वार कर रहे हो? मेरी चाचा बुरा न मानो, होली है, होली है। यस। अरे मेरे प्यारे हप्पू की औलादो, हैं? क्या कर दिया गुरु, हैं? 5 साल बाद जाके केस मिला है और तुमने पूरा देखो रायता फैला दिया, कपड़े गीले कर दिए। बुरा ना मानो बेनी चाचा, होली है। अरे बच्चों अभी होली का टाइम नहीं आया है। आ तो गई होली, और क्या, ये तो पिछले साल बिमलेश मौसी को रंग लगाने के चक्कर में थे। और उल्टा वो बिमलेश मौसी और हमारी मम्मी ने इनको भूत बना दिया था। अरे वो तो तुम्हारी बिमलेश मौसी के चक्कर में रंग लगवा लिए थे हम, वरना हम भी जो है कच्चे खिलाड़ी नहीं है गुरु। अच्छा एक बात बताओ, इस बार जो है तुम्हारी मौसी जो है बिमलेश मौसी होली खेलने आ रही कि नहीं? पता नहीं। पता करो, बड़ा मजा आएगा। मम्मी पापा से बोलो कि बिमलेश मौसी को बुला ले। बेनी चाचा आपसे एक बात पूछनी थी। पूछो बेटा। आप बिमलेश मौसी में इतना इंटरेस्ट क्यों लेते हो? अरे मेरे छोटे भाई ऋतिक, तुझे क्या पता, हमारे बेनी चाचा तो बिमलेश मौसी के जुगाड़ में ही लगे रहते हैं। अरे ऋतिक चमची, चाय का भगोना दो, पिचकारी से खेलो ना होली। एक ही तो पिचकारी है। चलो अंदर। चलो ये, चलो ना मांडो, होली है, होली है भाई, होली है। अरे बेनी तुम्हें भिंगाए दो का इनने। बुरा ना मानो, होली है। हाँ हाँ होली है, अब सब क्या करें। हेलो सर। अरे हाँ सर, मैं तो बिल्कुल पहुंच गया हूँ, नहीं मतलब पहुंचने वाला हूँ। अरे सर बस 2 मिनट, ऑटो में बैठ चुका हूँ सर मैं। हाँ, नहीं नहीं बस बस सर, बस आ रहा हूँ सर। हाँ बस पहुंच गया, फाइल लिया हूँ। हाँ सर। फंसा दिए यार, 5 साल बाद तो जाके केस मिला है और बच्चों ने पूरा रायता फैला दिया, कपड़े गीले कर दिए, सुखाना पड़ेगा। ये देखो अम्मा कैसी बनी, इसे तो दिखा ना। ना ठीक ना बनी, थोड़ी टेढ़ी है। कहाँ टेढ़ी अम्मा, हमें तो ना लग रही। हमें तो लग रही है, याद है पिछले साल हमने कैसी गुजिया बनाई थी, बे होती है गुजिया। हाय अम्मा कितनी टेढ़ी बनाई थी तुमने। टेढ़ी बनाई थी हमने, तेरी नजर टेढ़ी आती। सच बता रहे अम्मा, तुमने पूरे ना चीन और जापान को नक्शा बनाया था, वो तो तेरी से बता रहे। इतनी टेढ़ी कि कहाँ बताए हम तुम्हें। बंद कर मुंह फाड़ना, बंद कर। तू ये कहना चाह रही है कि हमें गुजिया बनानी ना आती है? अरे अम्मा गुजिया तो हमारी मम्मी बनाती हैं। ऐसा लगत कऊ ने सांचे से निकाल के रख दई हो। अच्छा तेरी अम्मा गुजिया बनाने में माहिर और हम यहाँ नींबू निचोड़ रहे हैं। अरे याद नहीं पिछले साल पूरी एक डलिया भर के भेजी थी और आधी तो तुमने खा ली थी। कहाँ खा ली थी? सरासर झूठो इल्जाम ना लगाओ बहू,
अरे अम्मा हम झूठ काहे बोली है हाँ? और खाए लई है तो खाए ली बाप में गलत खाए हाँ? अरे कैसे खाए ली, हमें शुगर है तुम्हें पता है ना। अरे खाए ली आती तो हम भी दीवार पे टंगे होते। अरे मिठाई देख के तुम कंट्रोल तो नहीं कर पाती हो। तुम अपनी जबान पे कंट्रोल करो पहले। अब किचन में ना 5 बार तो हमने देखो चमची को गुजिया ले जात भाई। अरे तुम ये कहना चाह रही हो कि हमने चमची को मासूम बच्ची को किचन में गुजिया चुराने भेजो तो? चमची तो यही कह रही होती अम्मा। डराया धमकाया होगा तूने चमची को, दबाव बनाया होगा मासूम बच्ची को, बोलना पड़ता है उसको। अरे हम कहे दबाव डाले अम्मा हाँ, बामे गलत कहा है, कौन से बाने चोरी कर ली। देखो बहू चोरी चोरी होती है, चाहे गुजिया की हो चाहे सोना चांदी की हो। तुमने हम पे चोरी का इल्जाम लगाओ है, ये बात हमारे कलेजे को चीर के निकल गई है। जे तो रायता ना फैलाओ अम्मा, समझी तुम। सुन लिया, बड़ी तारीफें करते थे बहू की, देख लिया चोरी का इल्जाम लगा रही है अम्मा पे। अम्मा तुमने बिमलेश पे पिछली बार झूठो इल्जाम लगाओ तो कि वो तुम्हारा मुंह काला कर गई थी। अरे हमने कोई झूठो इल्जाम ना लगाओ तो, वो सच में हमारा मुंह कालो करके गई थी नाच पीटी। बिमलेश मम्मी की झूठी कसम नहीं खाते अम्मा। तो तू ये कहना चाह रही कि हम झूठ बोल रहे हैं? अरे माफ करियो, झूठ बोलने में तू और तेरा खानदान माहिर है। ये तुम बात बात पे हमारे खानदान को कहे ले आती। अरे काहे बीच में ना लाए, तू हम पे इतने झूठे झूठे इल्जाम लगा रही है और तेरा डूमर भैया 24 घंटे इतने आके पड़ो रहते हो। हमने का चुकाई पड़े तो अम्मा तमीर मामा भी रहा थे, हमने का चुकाई आज तक। तू होती कौन है कहने वाली? हम जा घर की बहू है और हम जा घर के बड़े हैं, समझी। इस घर पे सबसे पहले हमाओ हक है। तुमाओ हक है अम्मा तो हमाओ भी हक है। इतनी अच्छी गुजिया बनाई होती सब धरी की धरी रह गई थे। ये जो नींबू धरे है ना तेरे आगे, ये नींबू निचोड़ ले गुजिया पर और सुन ले, अब ना इस घर में गुजिया बनेगी ना होली मनेगी। ठीक है अम्मा, ना मने होली तो ना सही, नहीं मने होली। अरे राजेश, अरे ड्यूटी पे जाने आ रहे थे, बंदूक ना मिल रही। तुम तो ना खेल रहे हमारी बंदूक से। आओ कहे चिल्लाए रहे। हम जो कह रहे कि तुमने देखो कहूं गलती से तो ना धर दी हमारी बंदूक। हमें क्या पता कहां तुम्हारी बंदूक। अरे देखो ना तनक, तुमने कहूं गलती से धर दी हुए। बोली ना नहीं पता हमें। अरे तुमने कछु ना देख। लो जाए धरी नीचे। अच्छा चिलग हो जाए ना घर में नोनो ठैया, हमारी बंदूक को खिलौनो समझ लो इनने, इतने डार दी सारन ने। तो ढंग से रखो ना अपने सामान। अच्छा तो हम का अपनो सामान ढंग से ना रखती जा रहे। तुम्हारे आज का बिल्कुल सिग्नल ना आ रहे। काया मूलट को बात ना करो हमसे। तुमसे बात ना करें तो कौन से करें? कहो मत करो ना। अरे लेकिन बात का है राजेश, तुम हमें ना बताओगी तो फिर का मतलब है? अंदर ही अंदर घुटती रहोगी ना, सारो माओ ड्यूटी में मन लगेगू ना तुम्हारा घर में मन लगेगू है। और होली होली आने वाली है, माहौल खराब कर रही तुम। एक बात कान खोल के सुन लो तुम, जघर में होली नहीं मने है तो नहीं मने है। जघर में होली का ना मनेगी? जो पूछने अपनी अम्मा से पूछो। अच्छा या को मतलब है सुबह सुबह अम्मा से चोंच युद्ध हो गो, झगड़ा होगा तुम्हारा अम्मा से? अरे क्या बात हो गई बताओ तो हमें। हमें जो पूछने अपनी अम्मा से पूछो। चलो अम्मा, जो पूछने अपनी अम्मा से पूछो जाओ। मतलब तुमसे ना पूछे अम्मा से पूछे? यार वो सुबह सुबह से फिर राय तू फैल गो। का हो गो अम्मा? आ गो जोरू को गुलाम। अरे अम्मा इतनो काय चचे आ रही, शुगर बढ़ जाएगी फालतू में। बढ़ जान दो शुगर,
जीना किसको है। ये तुम अम्मा मरने मुरने की बात ना करो, करो हमें बुरा अलग जातू है। तुम सीधी सीधी बात बताओ, क्या बात हो गई? क्यों तेरी लुगाई ने ना बताई बात? आग लगाने में तो बड़ी माहिर है महारानी। ना ना अम्मा, राजेश ने कौन आग ना लगाई? देख रहे हो हप्पू के पापा, जे लड़का को 9 महीने हमने अपने पेट में रखो है और जे आज अपनी लुगाई को वकील बन रहो है। अरे शांत हो जा कटोरी, शांत हो जा, क्यों अपना खून जला रही हो? तुम तो शांति हो जाओ वरना तुम्हारी हमारी हो जाएगी। ना ना, अरे अम्मा उनको और कितनों शांत करोगी, 10 साल पहले तुमने इतनों बिल्कुल से शांत कर दो उन्हें, चुप हो गई भी तुम्हारी मारे। हम ना शांत होने वाले, देख अपनी लुगाई को अपनी अम्मा के चक्कर में कैसी छिली छिली सुनाई हमें, जे हम ही जानते हैं, और तू अपनी लुगाई की तरफदारी कर रहा है। जी अम्मा तो बहुत ज्यादा राजेश पे भड़की हुई हैं, इनको शांत करने पड़ेगा, नहीं तो ये घर में होली न मनाने देंगे।